हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। जिस चीज़ का डर था वही चीज़ हो चुकी है। बर्फ़ लग चुकी है यार। क्या बताएं यार, जाना पड़ेगा ऐसे में ही। भाई खुश हो रहे हैं बड़े भाई बर्फ को देख के। ये नहीं इनको पता, अगर जल्दी से यहाँ से नहीं निकले तो फंस जाएंगे हम। ओह मैन, काफी तगड़ी वाली स्नो लग पड़ी है इधर तो यार। हमें निकलना पड़ेगा जल्दी से। दोस्तों, ऐसा होता है कई बार इधर आने के बाद, मतलब आप फंस जाते हो स्नो में। देखो आप, हद है यार, हद हद। अब रुकने का तो है नहीं। अगर हम रुक गए ना तो दोस्तों तो फंस गए हम फिर। बहुत ही खतरनाक वाले हालात हो चुके हैं यहाँ पे सच्ची में। थोड़ी ये ड्राई वाली स्नो नहीं है ना एक्चुअली। ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई। दिख नहीं रहा कुछ नहीं, दूसरा वाइजर लगाना पड़ना। सर यहाँ खड़ा हो जाऊँ 1 मिनट। चाय बन जाएगी, बना दो 3 कप। पत्ती तेज रखनी थोड़ी। तो भाई स्नोफॉल में फंस चुके हैं। आगे देखते हैं कैसा रहेगा अभी। बाकी यहाँ से अब निकल रहे हैं चाय पी के। थोड़ी सी पावर तो आ गई है। तो भाई चाय पी के थोड़ी सी ना अभी लग रहा है भाई जान में जान आई। बाहर का नजारा देख लो आप भाई। अभी सिसु पहुंच रहे हैं हम अटल टनल तक। आगे पता नहीं क्या होने वाला है। आई होप कि ये ठीक ही रहेगा मौसम। थैंक यू आपको भी। भाई तो ऐसा हुआ ना, तांदी से जैसे ऊपर को आ रहे थे, मौसम दिख रहा था ऊपर बिल्कुल खराब हो गया था। और मैंने वीडियो भी ऑन कर दिया था वैसे तो, और मेरे को पता था आगे बर्फ मिलने वाली है क्योंकि बिल्कुल धुंधला हो गया था हर जगह। तो आगे पहुंचे तो वाइजर मेरा था दूसरा टेंटेड, उसमें दिख ही कुछ नहीं रहा था। तो लिटरली मैंने फिर अभी दूसरे वाला नॉर्मल वाला वाइजर फिट किया है। अब उसको लगा के आगे चलेंगे। और चलो भाई,
हमारे अम्मू की किस्मत में था स्नोफॉल देखना, तो उसने देख लिया लाइव। थोड़ी सी गप और एक कप चाय के साथ अब निकल रहे हैं आगे। देखते हैं, आगे मौसम साफ ही रहना चाहिए, बस थोड़ा सा सोलांग से नीचे उतर जाएं फिर टेंशन कम हो जाती है। दे दिए मैंने, दे दिए। तो दोस्तों कुछ ऐसा सा नज़ारा है, स्नोफॉल हुई थोड़ी सी, लेकिन वाटरी स्नोफॉल है, विंटरी इसको बोलते हैं। और इसमें ना दिक्कत ये होती है भाई, गीले हो जाते हो आप। ये वैसी सर्दियों वाली स्नोफॉल नहीं है जिसमें कुछ नहीं होता। चलो एक एक्सपीरियंस ये भी ज़रूरी था, वो आज हमारा पूरा हो गया। पहाड़ों में तो देखो यार अभी भी बड़ी तेज़ बर्फ़ लगी हुई है, ऊपर सब सफ़ेद दिख रहा है, ये फ्रेश स्नोफॉल हो रहा है तभी ये सब ऐसा दिख रहा है। बाकी देखते हैं, अटल टनल की साइड अभी हो सकता है आगे हमें और ज़्यादा मिले बर्फ़, तो वहाँ तक पहुँचते हैं जल्दी से और फिर निकलते हैं घर की तरफ। दोस्तों एक बात पूछना चाहूँगा मैं अपने व्यूअर से, अगर आपका भी ऐसा कोई एक्सपीरियंस है जब आप राइड पे गए हो और अचानक से बर्फ़ लग जाए, स्नो लग जाए, अगर है तो प्लीज़ कमेंट में बताना यार, मज़ा आता है सुन के सबकी कहानियाँ। आप देख रहे हैं अपनी आरआर में लगा दिया हुआ है रेन मोड, अभी रेन ही बोल सकते हैं उसको, स्नोफॉल इतनी ज़्यादा तेज़ है नहीं है, तो रेन मोड में स्किड होने के चांस कम हो जाते हैं और बाइक कंट्रोल में रहती है, तो अच्छा चलाने में पूरा कॉन्फिडेंस आ रहा है, ऐसी कोई डर की बात नहीं है। टूरिस्ट तो मज़े ले रहे हैं यार, उनके लिए तो आज का दिन बन गया, क्योंकि काफ़ी सारे लोग आते हैं घूमने लेकिन स्नोफॉल सब नहीं देख पाते ना, वो टाइम चाहिए होता है। वो यहाँ भाई गिर गई बाइक, किसी से गिर गई बाइक, गिर गया बंदा, गिर गया। तो चलो विंटरी में अब चलते ही जाना पड़ेगा, गीले होंगे तो होते रहेंगे, अब क्या करें, घर तो पहुंचना ही है भाई। तो यार अपाची में काफ़ी एक्सपीरियंस हो गया है अब मेरा, ऑलमोस्ट 8000 किलोमीटर चल पड़ी है भाई अपाचे। और तेल की तरफ से मैं आपको बताऊँ यार, मज़ेदार, बहुत अच्छी माइलेज मिल रही है, 30+, अराउंड 33-34 की माइलेज यहाँ पे मिल रही है। बाकी ओवरऑल मैं अभी आपको बताता हूँ। तो आज हम 113 किलोमीटर चले हैं और जो माइलेज मेरे को मिली है 31 किलोमीटर, तो अच्छा है यार, पहाड़ों में आप इतने तेज़ चल नहीं सकते, तो वहाँ पे आपको माइलेज अच्छी मिल जाती है। आजा भाई आजा। तो ये वापस पहुँच गए हम सिसु, और सटर टनल यहाँ से 5-6 किलोमीटर है। पिछली बार मैं आया था इधर, तब यहाँ ये ब्रिज नहीं था, तब आगे से पुराना ब्रिज था पतला सा, और वहाँ पत्थर गिरते रहते थे, बंद भी कई बार हो जाता था, लेकिन ये बढ़िया है। ये लोकल्स ना यार, जीप जूप वाले बड़े बेकार चलते हैं, देखा ना आपने कैसे गए ये। तो देख रहे हो आप, स्नोफॉल दोबारा से तेज़ हो गई और हवा काफ़ी तेज़ है यार, मतलब माइनस में टेम्परेचर है यहाँ पे आई थिंक। जैसी हवा है ना, मैंने इतनी लेयर्स पहनी हुई है अंदर से, उसके बावजूद मतलब लिटरली ठंड लग रही है। स्नो में ना बहुत मुश्किल होता है बाइक चलाना, जैसे कि अभी दिख रहा है, मतलब क्लियर वाइज़र भी क्लियर नहीं रहता। बात ऐसी है, इधर से हम निकलेंगे स्नो से, लेकिन आगे हम बारिश में फंस जाएंगे यार।
भाई सच्ची में बहुत अच्छा लगता है और आपको पता लगता है कि ये आपकी बाइक की कितनी कीमत है। देखो ना यार, साइड में गाड़ियाँ खड़ी हैं लेकिन आपके लिए कोई रश जाम नहीं है, आप जा सकते हो इजीली आगे। जाम लगा हुआ है बहुत ही लंबा। ओह माय गॉड, oh my god, पूरी तरह से फंस चुके हैं हम यहाँ पे। तो भाई लोगों, यहाँ पे खड़े होने की कोई गुंजाइश नहीं है। बहुत तेज हवा है और बहुत तेज स्नोफॉल हो रहा है यहाँ पे। रुकने का तो कोई मतलब नहीं है, ना हमने रुकना है। अब वो पीछे रह गए हैं, वेट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। वो भी अपने अपने तरीके से आगे निकलने की कोशिश करेंगे जैसे कि मैं निकल रहा हूँ, और बेटर है यहाँ से जल्दी बाहर निकला जाए। तो भाई भीड़ देखो आप, यहाँ पे बर्फ़ के बीच में सैलानी पहुँचे हुए हैं और मज़े ले रहे हैं ज़िंदगी के। चलो टनल में पहुँच गए एटलीस्ट। तो दोस्तों, ये था थोड़ा सा वीडियो जो मैं आपको एक्सट्रीम राइड अपनी दिखाने चला था। कोई चलो इतनी भी ज़्यादा एक्सट्रीम नहीं थी, लेकिन आई होप यू एंजॉयड। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों का शेयर कर देना, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। डॉग राइडर विजय, बाय बाय। It's caught in the crossfire.